हेलो। एसएससी सीएचएसएल का जो एग्ज़ाम हुआ था, जो कि 10+2 लेवल पे होता है, 21 का ये एग्ज़ाम था। इसके जो 2 टियर थे उनके रिज़ल्ट ऑलरेडी पब्लिश हो गए थे 2022 में ही। और 6 जनवरी 2023 को इसका जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था, उसके जो उसमें जो जिन कैंडिडेट्स में उसमें क्वालिफाई किया है, उन कैंडिडेट्स की कल 18 मार्च को लिस्ट आ गई है। तो अगर आपने ये पेपर दिया था तो अपना नाम यहाँ पे लिस्ट में चेक कर सकते हैं। जैसे कि 3 लिस्ट आई हैं, आप देख रहे हैं, स्किल टेस्ट, लेट्स सी डाउनलोड। तो यहाँ पे जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, कोई अविकाश राज, इन बच्चों के काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है टाइपिंग टेस्ट में, उनके नाम आ गए हैं। लिस्ट ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड इन टाइपिंग टेस्ट फॉर अपेयरिंग इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ LDC JSA एंड PASA। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ऐसे ही करके 2 लिस्ट और आई हैं।